क्या व्हाट्सअप कैसे नमस्ते, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो ये वीडियो होने वाला है अनबॉक्सिंग का, जो कि मैं करने वाला हूँ हैवेल्स मिक्सर जूसर ग्राइंडर का। तो ये वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि उसके बारे में और उसका रिव्यू भी बताऊंगा कि कैसा क्या है क्या नहीं, आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो इसके और इसका प्राइस भी मैं आपको लोगों को बताऊंगा कि मुझे कितने का पड़ा पर्सनली, तो मैं इसको कहाँ से लिया है और आप लोगों को कहाँ से ज़्यादा सही पड़ेगा, तो वो सब मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और वीडियो को पूरा जरूर देखिए, वीडियो को लास्ट तक देखिए, क्योंकि वीडियो बहुत मेहनत से बनानी पड़ती है भाई। पसीना निकल रहा है, लेकिन पसीना बह रहा है, लेकिन मैं फिर वीडियो आप लोगों के लिए बना रहा हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उस रेड बटन को ज़रूर दबाइए, उसमें फेंक के कुछ मारिए लेकिन दबाइए उसको। तो ठीक है, चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं एंड करते हैं अनबॉक्सिंग हैवेल्स मिक्सर जूसर ग्राइंडर का। लेट्स गो। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये हैवेल्स का मिक्सर जूसर ग्राइंडर है और ये आज मैं इसकी अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ और इसका रिव्यू भी बताऊँगा। तो इस वीडियो को पूरा देखते रहिए। चलो इसको अनबॉक्स करते हैं, देखिए इसके अंदर क्या क्या कैसे निकलता है। वैसे तो फिलहाल मैं इसको देख चुका हूँ ओपन करके, मैं एक बार यूज़ भी करके देखा है मैंने, क्योंकि ये लेके आया था मार्केट से, तो फिर मैंने इसको एक बार यूज़ किया, उसके बाद फिर मैं प्राइस का रिव्यू बना ली। तो चलिए देखते हैं इसको फिर से और आपको दिखाते हैं इसके अंदर क्या क्या इसके साथ निकला हुआ है। तो बता दूँ कि इसके बॉक्स में क्या क्या है। तो इसमें ये आप देख ही पा रहे हैं, ये इसका लुक है, ये इसके अंदर है ऐसा, और ये इसका हैवेल्स कंपनी का है, जो कि एंडोरा क्रिस्टा करके 3 जार वाला है। ठीक है, और इसकी वारंटी है तो 5 ईयर वारंटी है इसकी, और 2 ईयर इसकी प्रोडक्ट की वारंटी है। 5 साल की इसकी मोटर की वारंटी है और 2 साल की इसके भी ब्लेड वगैरह है और वगैरह उसकी 2 साल की। ठीक है, तो चलो अभी देखते हैं। काफ़ी डिटेल किस साइड भी है, ये आप देख सकते हैं। इसका प्राइस उस पर MRP लिखा हुआ है वो 5195 कुछ है। तो वही तो अभी देखते हैं, इसको निकालते हैं बाहर और देखते हैं क्या है इसके अंदर, कैसा क्या है। तो इसके अंदर हमको मिलता है ये ऊपर से इसका प्रिंटर है, और ये इसका जार है, ग्राइंडर तो सिलेंडर है। और मेन चीज़ ये रही इसकी मशीन, इसके अंदर इसको भी करते हैं साइड में। इसका जो बिल वगैरह है वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ, वारंटी कार्ड वगैरह सब उसको करते हैं साइड में। ये है इसकी जो केबल है, ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी की समझ है। ये कंपनी है तो ऑब्वियसली अच्छी होगी। हैवेल्स ब्रांड को आप लोगों को पता ही है, काफ़ी सारी चीज़ें भी मार्केट में अवेलेबल हैं इसकी। तो इसका ये है, और इसके नीचे ये स्टैंड लगे हुए हैं कुछ अंदर, ये सही से अच्छे से एडजस्ट होके एक जगह सेट हो सके। ये इसका जार है, इसका ये इसके अंदर का दिखाते हैं, इसके अंदर क्या क्या लगा हुआ है। ये इसका है, इसका बकेट है, बकेट है, पानी था, इसका जूस निकाला हुआ था, इसका ये इसके साथ बकेट इसी को जैसे यहाँ से आ जाता है। इसको ओपन करते हैं, इसके ये ओपन
इसका जो ये जार है ये यहाँ पे लगता है ऐसे, जिससे कि जो भी आप अपना जूस वगैरह निकालोगे ऊपर यहाँ से तो वो यहाँ पे एडजस्ट हो जाएगा, सारा इकट्ठा होकर ये यहाँ पे लगता है। जो आप दाने वगैरह डालते हो अनार वगैरह के तो उसमें डाल के और इसमें इसको प्रेस करके निकाल सकते हैं आप सारा जूस। ओके, और ये है जो आपका ये जार है, ये है आपका 1.75 लीटर 1.75 लीटर का है ये जार आपका। इसमें आप अपनी शेक वगैरह बना सकते हो, जो भी ग्राइंड वैसा करना है, मिक्स करना है मिक्स कर सकते हो, और जो ग्राइंड करना है वो इसमें कर सकते हो। ग्राइंडिंग के लिए मसाले वगैरह हैं और भी जो कुछ भी ग्राइंडिंग करना है ना वो सब इसमें कर सकते हैं आप। तो बस यही दो जार हैं इसके साथ अवेलेबल आए हुए हैं मार्केट से। तो फिलहाल इसमें तो इतना ही है। तो इसका आप लोगों को मैं बिल दिखाता हूँ क्या, ये वारंटी वाला है। सबसे मेन खास बात इसकी ये है, इसकी होम सर्विस है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम इसमें होती है और आप कंप्लेंट करते हो कस्टमर करके, तो फिर आपकी ये सर्विस घर पे ही देने के लिए आएंगे। इसको आपको कहीं लेके जाना नहीं है सर्विस सेंटर वगैरह पे। तो ये सबसे बेस्ट चीज़ है इसकी। तो इसी के लिए मुझे बेस्ट लगा ये। और इसका जो भी है यूज़ करके जूस वगैरह निकाल के आपको मैं दिखाऊँगा ग्राइंडिंग करके, तो वो आप देखिए। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए, कमेंट करके बताइए कि वीडियो कैसा लगा है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अगर अभी तक तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो हमारे और भी अच्छी वीडियो बना पाएंगे अच्छे से, बहुत मोटिवेशन मिलता है थोड़ा अच्छा। तो आप चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बताइए कि किस टॉपिक पर वीडियोज़ बनाऊँ और किस तरीके का कंटेंट लाऊँ। तो चलिए भाई मैं इसका जूस वगैरह निकाल के आप लोगों को दिखाता हूँ, तो वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। और मैं आपको इसका प्राइस बताऊँगा कि मुझे कितने में पड़ा है, तो वो मैं दिखाऊँगा आप लोगों को जूस निकालने के बाद। तो वीडियो पूरा देखिए, वीडियो के लास्ट में बताता हूँ इसका प्राइस कि मुझे ये कितने में पड़ा है। तो आप लोगों को ये लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। एक बटन दिख रही है रेड कलर की सामने, तो इसमें ऑटो ऑफ भी दिया है। वैसे अगर बाई चांस मोटर हीट होती है ज़्यादा देर चलने के बाद तो ये ऑटो कट हो जाएगा, मतलब और मोटर इसकी ऑटो बंद हो जाएगी। अगर ठंडी हो जाएगी तो फिर इसको चला सकते हैं। जैसे आप चलाएंगे ना तो ये आप दिखा रहा है, ये देखिए यहाँ पे ऑफ है, ऑफ पर ये है, ये पॉइंट है ना, इस पॉइंट को देखिए ऑफ पर है ये। तो इसको अभी एक पे करेंगे तो ये जूस के लिए होता है 1 नंबर। अगर जैसे आप यहाँ से ऐसे जूस निकालेंगे इसके द्वारा से, तो आप इसको 1 नंबर पे चलाएंगे। और इसको अगर ऐसे आपको ये पॉइंट है, ये इस पॉइंट को देख के चलिए, और ऐसे आपको ग्राइंडिंग करनी है या कुछ भी मिक्सिंग करना है तो 2nd नंबर पे 3rd नंबर पे ग्राइंडिंग के लिए और मिक्सिंग के लिए रख सकते हैं आराम। 1st नंबर पे सिर्फ जूस के लिए होता है। और आपको यहाँ पे पल्स वाला भी दिया है, पकड़े होल्ड करके चलती रही और छोड़ दोगे तो ऑफ हो जाएगी। तो ये है। और इसके जो आप ब्लेड देख रहे हैं ना, ब्लेड अंदर ब्लेड देखिए काफ़ी अच्छी क्वालिटी के दिए गए हैं इसमें। इसका ये देखिए, इसका ये भी काफ़ी देखिए इसका कितना मजबूत सा है। ये देखिए इसके ब्लेड्स, इसमें कितने 1 2 3 इसमें 6 ब्लेड दिए हुए हैं, 6 ब्लेड हैं इसके अंदर। ये देखिए तो काफ़ी अच्छे से ये ग्राइंड करता है, मिक्स करता है। और ये ऊपर इसके ये टॉप पे ये दिया गया है कप, हटा के यहाँ से अपनी जो भी डालना है वो डाल सकते हैं, ठीक है। और इसका ये है, ये इसमें भी इसके भी काफ़ी अच्छी ब्लेड दिए गए हैं, ये देखिए। और इसकी क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, मतलब क्योंकि बिल्कुल भी दब नहीं रहा है ये बिल्कुल भी नहीं दब रहा है, बिल्कुल प्रेस नहीं हो रहा है, बहुत ताकत से कर रहे हैं फिर भी। ये काफ़ी अच्छा स्टील है, ये दिया है, ये स्टील दिया है काफ़ी अच्छा है।
इसके प्लेट तो आप देख रहे हैं कितने दमदार हैं। ये आप प्लेट तो देख रहे हैं, इसकी प्लेट कितनी दमदार है अंदर। ये इसका बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है इसकी, हर एक चीज़ की, क्योंकि ब्रांड है तो आखिर में बिल्ड क्वालिटी अच्छी तो होनी है। और बस ये यहाँ पर इसका ये मोटर का ये फैन दिया गया है इधर, और कुछ तो है नहीं ज़्यादा इसमें दिखाने के लिए, बस यही है। और लुक भी काफ़ी अच्छा है इसका, लुक आप देख ही रहे हैं कितना अट्रैक्टिव है और कितना प्यारा सा लग रहा है ये देखने में। तो जो आप ये देखिए इसका जो ये प्लेट जूस जो निकलता है वो यहाँ से, क्योंकि इस डस्टबिन में कचरा जाता है अंदर, तो यहाँ से जूस निकलता है आपका इस जार में। ओके और इसकी प्राइस की बात मैं बता दूं आपको, तो ये मुझको मार्केट से पड़ा है ये मुझको, ये आप लोग देखिए, देखो 3600 ये दिख रहा है, ये देखिए 3600। तो ये मुझे मार्केट से 3600 का पड़ा हुआ है। और ये आप ऑनलाइन लेंगे अमेज़ॉन वगैरह या फ्लिपकार्ट से लेंगे तो ये आपको थोड़ा महंगा पड़ सकता है, ये आपको 4-5 के करीब पड़ सकता है। अगर आप इसको ऑफलाइन कहीं से मार्केट से लेंगे तो ये आपको 36, 37, 38 के मतलब 4,000 से नीचे पड़ जाएगा ये। तो यही है, तो आप ऑफलाइन में मैं चाहूँगा कि आप ऑफलाइन ही लें, वो आपको सही पड़ेगा, आप वहाँ देख के अच्छे से ले सकते हैं हर चीज़। तो वही ऑफलाइन ज़्यादा बेटर है ऑनलाइन से। तो आप लीजिए इसको, और ये काफ़ी अच्छा है जो मैंने दिखाई दिया है काफ़ी से पूरा आपको। तो इसको आप लीजिए और इन्जॉय कीजिए और हेल्थ बनाइए, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को जाकर सब्सक्राइब कीजिए, और हमें कमेंट करके बताइए कि वीडियो कैसा लगा आप लोगों को। तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए वीडियो को, और हमें कमेंट पे ज़रूर बताइए कि मैं किस टॉपिक पर वीडियोस बनाऊं, किस टॉपिक पे वीडियो ज़्यादा आप लोगों को चाहिए, तो मैं उसी टॉपिक पर वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा और जल्दी से जल्दी वीडियो लाने की कोशिश करूँगा। तब तक के लिए गुड बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, पीस आउट।